समुद्र किनारे एक मछुआरा जाल फेंक रहा था कि तभी उसे पानी में एक घायल मछली तड़पती हुई दिखी। वो मछली जाल में नहीं थी, बल्कि किसी तेज पत्थर से कट गई थी। मछुआरे ने तुरंत उसे उठाया, अपने कपड़े से उसका जख्म साफ किया और धीरे धीरे उसे पानी में वापस छोड़ दिया। मछली कुछ देर उसके पास ही तैरती रही, मानो धन्यवाद कह रही हो। मछुआरा मुस्कुराया और बोला, कभी कभी इंसान का काम सिर्फ पकड़ना नहीं, बचाना भी होता है। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें।